Very warm good morning to all my friends, all my subscribers, all my viewers. Thank you all. Now I bring very important topic for you today. मैं आप सबके लिए बहुत ही एक important topic लेके आए importance of fix and its parameter important parameters. पिक्स का गौरी का एक का इम्पोर्टेंट क्या है, इसका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स क्या है, आप सबके लिए मैं बहुत ही एक बढ़िया टॉपिक लेके आया. एंड दिस प्रोग्राम वाज ऑर्गेनाइज्ड बाय Northeast Initiative Development Agency NIDA Tata Trust on 16 March 2028 at Hotel Arunachal and I was the resource person. और मैं अपने टॉपिक से आने से पहले फिर से आप सबको मैं प्रार्थना करता हूँ, आप सबसे मैं विनती करता हूँ, काइंडली आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और बटन भी दबा लीजिए प्लीज़. और मैं आप सबको अपना टॉपिक में आने से पहले मेरा ट्रेनिंग्स में जो जो अटेंडीज है, जो भी ट्रेनिंग्स अटेंडेड थे, इन सब का मैं इमेज दिखाना चाहूँगा. इसके बाद ये है मैं अपना पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कर रहा हूँ. इसके बाद मैं अपना लैपटॉप से पावर पॉइंट प्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पे इमेज पे. इसके बाद मेरा साथ में ताकप 13 नीरा ताता ट्रस्ट की ओर से. इसके बाद डॉक्टर केसंग एसी तुक्पा भी है मेरे साथ ताता ट्रस्ट की तरफ से, और प्रोग्राम का रिसोर्स पर्सन में था. इन दोनों भी मेरे साथ एकम्फानी किया और इन दोनों ने ये ताता ट्रस्ट की तरफ से उन दोनों ने प्रेजेंट किया. और मैं अपने टॉपिक पे आना चाहूँगा. द ब्रीफ इम्पोर्टेंस ऑफ फिग. नंबर 1, द फिग बिलोंग टू स्वाइन फैमिली कॉल्ड स्वीडे नॉन रुमिनेंट. पिग जो है, स्वाइन जो है, एक इसका साइंटिफिक नेम स्वीडे होता है, स्वीडे बोलते हैं इसके, नॉन रुमिनेंट है. इसके बाद नंबर 2, इंडिया रैंक 5th इन द वर्ल्ड पिग प्रोडक्शन विद 10.29 मिलियन पिग्स, वेयर उत्तर प्रदेश हैज गॉट द हाईएस्ट पिग पॉपुलेशन. दुनिया का इंडिया पिग पोजिशन में है, पिग प्रोडक्शन में 10.29 पॉपुलेशन के साथ में उत्तर प्रदेश सबसे हाई है. नंबर 3, अगर अरुणाचल प्रदेश में देखा जाए तो अरुणाचल प्रदेश हैज ए वेरी नेग्लिजिबल पिग पॉपुलेशन इन स्पाइट ऑफ एब्सोल्यूट omnivorous ट्राइबल पॉपुलेशन. हम जो अरुणाचल प्रदेश का जो ट्राइबल पॉपुलेशन है, मीट भी खाता है, मांस भी खाता है, सब कुछ खाता है, सब्जी भी खाता है. इसके बावजूद भी हमारा पास बड़ा बड़ा फार्म्स और बड़ा पिग का पॉपुलेशन बहुत कम है. नंबर 4 पॉइंट, एट प्रेजेंट देयर आर नो इंडियन ब्रीड्स ऑफ पिग. इंडिया का अपना एक तो बहुत ही एक स्टैंडर्ड लेवल पे एक बहुत ही कमर्शियल पिग अभी नहीं है, लेकिन पिग जो भी मिलता है वो थोड़ा वाइल्ड टाइप का जो इंडिजिनस टाइप का है वो उसको, लेकिन वो भी कुछ कुछ ब्रीड से रिकॉग्नाइज में है, लेकिन वो कमर्शियली के लिए अभी तक नहीं आ रहा है. नंबर 5 पॉइंट, hence exotic and upgraded pigs such as Yorkshire, Landrace, Hampshire are rearing for the commercial purpose. इंडिया में यॉर्कशायर जैसा, लैंड्रेस जैसा, हाम्पशायर जैसा, बर्कशायर जैसा, टेमवॉक जैसा इतना हाई ये का नहीं है, रिकॉग्नाइज इतना ब्रीड नहीं है, इसलिए हम फॉरेन ब्रीड या तो क्रॉस में या तो फॉरेन ब्रीड हम इंडिया में रियरिंग करते हैं. नंबर 6 पॉइंट, pigs are most prolific and produce 6 to 12 piglets in the every litters and fast growing animal with a live weight of 70 kg in 6 to 8 months. पिग्स जो है हाईली prolific, बहुत ही अच्छा से बच्चा रहता है. वो एक बार में 12 बच्चा दे देते हैं, 6 to 12 जैसा बच्चा दे देता है. इसके बाद ये बहुत ही जल्दी जल्दी ग्रोथ हो जाता है. 6 या 7 महीना में उसको कम से कम 70 kg तक वो ग्रोथ हो जाता है. नंबर 7 पॉइंट, पिग्स आर द शॉर्टेस्ट जनरेशन इंटरवल एमंग मोस्ट मीट प्रोडक्शन लाइव स्टॉक. पिग्स जो है मीट प्रोडक्शन लाइव स्टॉक में से इसका जनरेशन इंटरवल जो बहुत ही कम है, बहुत जल्दी ग्रोथ हो जाता है. एंड इसका पोर्क में, बेकम में, सॉसेस में अगर देखा जाए तो पिग का बहुत ही इंपॉर्टेंट योगदान होता है. नंबर 8 पॉइंट, द सेकेंडरी कंसिडरेशन फॉर पिग फार्मिंग आर द प्रोडक्शन ऑफ पिग स्किन, ब्रिस्टल एंड मेन्यूर. पिग्स को अगर हम अपना मीट पर्पस के लिए, इसके बावजूद भी और भी हम इसका पिग के स्किन के लिए, इसका ब्रिस्टल के लिए, मेन्यूर के लिए हम पाला जाता है. Number 9, pig skins are used for manure of light leather goods, manure as a fertilizer, pits of the fish spawn, production of methane gas and the culture of algae. तो पिग स्किन को हम इसकी तरह का मैंने अभी भी जो पढ़ के बताए इस काम के लिए भी हम यूज होते हैं. इसके बाद मैं आप सबको स्वाइन पिग का कैरेक्टरिस्टिक्स एंड इसका प्रोडक्शन के बारे में बताऊंगा. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्वाइन एंड प्रोडक्शन. द नंबर 1, सुपीरियर फीड कन्वर्जन. उसको बहुत अच्छा जो भी दाना देता है, जो भी खाना देता है, वो बहुत अच्छे से मीट में कन्वर्ट कर देता है. दे प्रोड्यूस मोर लाइव वेट गेन फ्रॉम ए गिवन ऑफ फीट देन एनी अदर क्लास ऑफ मीट एनिमल्स एक्सेप्ट केयरफुली मैनेज ब्रॉयलर्स. ऑन एन एवरेज पिग 1 kg ऑफ फोक फ्रॉम 3 to 3.5 kg. अगर आप उसको पिग को 3 या 3.5 kg अगर दाना देता है तो उससे वो 1 kg मीट बढ़ जाता है. ये बहुत ही हाईली वेट गेन ये है एक ब्रॉयलर की ट्रो है. नंबर 2 पॉइंट, स्वाइन स्टोर फेड रैपिडली. नो अदर एनिमल प्रोड्यूस पर यूनिट ऑफ लाइव वेट
by so much of fat in a short interval of time in the expenses of the little feet. बहुत ही कम दाना देने पर भी इतना कम समय में उसका फैट्स बहुत जल्दी डिपॉजिट होते बढ़ जाता है. नंबर 3 पॉइंट, शो इन prolific and bring quick returns. वो बहुत ही बच्चे रहते हैं, बहुत ही prolific है, बहुत जल्दी जल्दी इनकम बेनिफिट भी दे देते हैं. They are prolific with a shorter generation interval. A sow can breed as early as 8 to 9 months of age and can be pairs twice a year with 6 to 12 piglets from each sow in a single frawing. If kept healthy and well fed, each pig can attain 80 kg body weight in 6 months and hence 64 kg after dressing. A baby pig with a weight of 1.4 kg when it is born and 163 kg by the time it reaches the 18 months of age. एक piglet जन्म में 1.4 kg हो सकता है, लेकिन 18 मंथ्स होते होते 163 kg भी हो जाता है और 8 to 9 मंथ्स में वो बच्चा पैदा उसमें क्रॉस करने लायक जमता हो जाता है. इसके बाद बच्चा पैदा करते तो 10-12 बच्चा पैदा कर देते हैं. इसके बाद इसका 80 kg का इसका ड्रेसिंग परसेंटेज भी 64 kg मिल जाता है. उसका ड्रेसिंग परसेंटेज जितना लेता है बेद का ये सब को सफा करने के बाद इतना मिल जाता है. उसका ड्रेसिंग परसेंटेज भी सबसे अच्छा होता है. नंबर 4, एंटरप्राइज रिक्वायर मॉडरेट इन्वेस्टमेंट. पिग फार्मिंग करने के लिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने का जरूरत नहीं है. लोकली अवेलेबल रॉ मटेरियल से भी कर सकता है. इसके बाद घर का वाश से ये से होटल वाश से उसको आराम से खाना खिलाना भी इतना आसानी होता है कि इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता है. सो स्वयं रिक्वायर्स अ वेरी स्मॉल इन्वेस्टमेंट फॉर बिल्डिंग्स एंड इक्विपमेंट्स एंड आर वेल एडेप्टेड टू द फैक्टर्स ऑफ द सेल्फ फीडिंग एंड लेबर स्टिफ मैनिंग. उसको अपना घर का जो फैमिली मेम्बर्स भी उसका अच्छे से देखभाल कर सकते हैं. उसके लिए दाना पानी भी इसको अरेंज करने में इतना कष्ट नहीं होता है. एंड नंबर 5 Swine yield maximum of their dressing percentage about 65 to 80% of their live weight. स्वाइन जो है इसका ड्रेसिंग परसेंटेज बहुत अच्छा होता है. इसका जैसे कि उसका अगर 100 kg है, इसका 80% लाइव ड्रेसिंग परसेंटेज इन द सेंस इसको पूरा ये करके स्लॉटर करके सफा करने के बाद 80 kg तो हो जाता है. और कैटल में इसका 60 kg तो हो जाता है. इसके बाद इसी ये बकरा बकरी में 55 kg तो हो जाता है, 50% हो जाता है. इसके बाद नंबर 7 पॉइंट, and the pork is nutritious. Pork जो बहुत delicious nutritious होता है because of higher content of the fat and slightly lower content of the water and energy value of the pork is higher. बहुत nutritious, बहुत tasty meat होता है pig का. Number 8 point, digestive tract of the pig requires more concentrated period in the rapes. जो इनका digestive tract है इनको बहुत ज़्यादा जबरदस्त नहीं से अच्छे से आदमी जो खाता है इस तरह का खान पान में वो बहुत ही अच्छा होता है. Then I'll tell you the basic parameters of the pig production. Pig production के लिए क्या क्या कुछ basic parameters होता है जो हम लोग जानकारी होना चाहिए. 1, the sexual maturity 6 to 8 months. 2, estrus cycle and heat period 21 days, that is 18 to 24 duration. That's duration. इसके बाद ovulation 48 after the onset of estrus, that is the interval from first ovulation to last ovulation at a given estrus varies from 1 to 7 hours length. And the fertilization is 6 to 8 hours of the mating. And the gestation period is 114 days, that is 3 months, 3 weeks, 3 days. And the puberty of the boar is 8 months. And the guard means इसका protective जो rail होता है it should be 8 to 10 inches from the ground and 8 to 12 inches from the wall. Weaning माँ से अलग करने का 8 to 12 weeks of age ट्रेडिशनल. आप माँ बच्चा को जन्म देने के बाद माँ से अलग ट्रेडिशनली हम 8 to 12 वीक्स में हो जाता है. इसके बाद कमर्शियल में एक्जोटिक ब्रीड में 3 to 5 वीक्स में हो जाता है. इसके बाद कैस्ट्रेशन 4 to 6 वीक्स. इसका मतलब क्या काशी करने का टाइम जो है 4 to 6 वीक्स में हो जाता है. इसके बाद लेट अस कम टू नो अबाउट द डिटेल्स ऑफ सम फार्मिंग्स. फार्मिंग इंटरवल इसका जो है 7 मंथ्स होता है. इसके बाद एक बच्चा से दूसरा भी 7 मंथ्स. इसके बाद नंबर ऑफ पिगलेट्स पर सौ 10 या 12 हो जाता है. से मॉर्टेलिटी मान लीजिए कि हम 10% मान सकते हैं. इसके बाद पैटर्नर्स भी 10% मॉर्टेलिटी मान सकते हैं. विनिंग पीरियड जो है 56 माह से अलग करने का भी है 56. इसके बाद पिग का कुछ खूबियाँ मैं बताऊँगा. डाइट टाइप्स ऑफ पिग्स, किस तरह का खाना वो पिग एनिमल्स लोग पसंद करता है. मैं इनका बाकी एनिमल्स का भी कंपेयर में बता देता है. जो डॉग्स होता है इनका नॉन रूमिनेंट होता है. इसका जो खाना जो कार्निवरस वो मीट खाने में पसंद करता है. कैट्स होता है नॉन रूमिनस होता है वो मीट खाने में पसंद करते हैं, कार्निवरस होता है. कैटल जो गोरू होता है जो होता है डायरी एनिमल्स होता है वो रूमिनेंट होता है. वो जो है हार्बिवरस वो घास खाने में पसंद करता है. शीप रूमिनेंट होता है वो भी घास खाने में पसंद करता है. गॉट रूमिनेंट होता है घास खाने में पसंद करता है. हॉर्स नॉन रूमिनेंट होता है वो घास खाने में पसंद करते हैं. पोल्ट्री नॉन रूमिनेंट होते हैं. ओमनीवरस वो मीट भी खा सकते हैं घास भी खा सकते हैं. स्वाइन और नॉन रूमिनेंट है वो मीट भी खाना पसंद करता है घास भी खाना पसंद करता है. इसके बाद स्वाइन हॉक्स और फिक्स इनका बारे में कुछ टर्मिनोलॉजी है जो टर्मिनोलॉजी आप लोगों को जानना चाहिए कि इनको अगर साइंटिफिक कम्युनिटी में किस किस का टर्मिनोलॉजी रखा है. फॉलोइंग एक फॉर्सेशन बच्चा देने का तरीका को इनको हम फॉलोइंग बोलते हैं.
फिगलेट और फिग, न्यू बॉर्न यंग पिग, नया नया जन्म दिया बच्चा को हम पिगलेट पिगलेट्स बोलते हैं। इसके बाद शॉर्ट यंग मेल फिग, एक जवान लड़का लड़का पिग को हम शॉर्ट बोलते हैं। गिल्ट यंग फीमेल फिग, जो जवान लड़की को हम गिल्ट बोलते हैं। बोर मैच्योर मेल हॉक, जो बोराला मेल लड़का जो गौरी होता है उसको वर बोलता है। एंड शव मैच्योर फीमेल, जो उनका मालूम होता है बुरा होता है उसको सब बोलता है। वेरो केस्टेटेड मेल फिग और हॉक, जब इसको काशी करने के बाद, केस्टेशन करने के बाद जो इसको हम पालता है उसको हम बेरो बोलता है। ड्रॉप ग्रुप ऑफ पिग्स और हॉक्स, इनका गौरी जब ग्रुप ग्रुप निकलता है उसका एक साइंटिफिक नेम होता है ड्रॉप। फॉर्क मीट फ्रॉम स्वाइन, गौरी का जो मीट है हम इसको इंग्लिश में साइंटिफिकली फॉर्क बोलते हैं। इसके बाद में और बताऊंगा पिग्स आर ऑसम। पिग्स जो है अलग तरह का उसका एक खूबिया एकदम बहुत वंडरफुल होता है। कैसे कोई वंडरफुल होता है मैं बताऊंगा। वन, pig pigs learn their name by the age of 2 to 3 weeks old। 2 या 3 सप्ताह होते ही पिग जो है अपना नाम को पहचान सकता है। वो बहुत ही एक इम्पोर्टेंट खूबिया है एनिमल में से। नंबर 2, पिग रैंक नंबर 4 इन द इंटेलिजेंस। पिग जो है दुनिया का जो भी एनिमल्स होता है इसका इंटेलिजेंस में अगर देखा जाए तो वो नंबर 4 रैंक में उसका इंटेलिजेंस है। एंड नंबर 3, पिग एंजॉय लिसनिंग टू म्यूजिक। पिग्स को गावरी को गाना सुनना म्यूजिक सुनना बहुत पसंद करता है। बहुत अच्छा खूबिया है ये। इसके बाद नंबर 4, पिग्स कम्युनिकेट विथ ओवर 20 यूनिक वोकलाइजेशन। पिग्स का भी कुछ भाषा होता है, उनका जो आवाज़ होता है उनमें एक लैंग्वेज होता है, उनका भी भाषा होता है, बोली होता है। वो 20 एक भाषा यूनिक एक उनका कम्युनिक तरीके से अपना एक दूसरे को कम्युनिकेशन करता है। नंबर 5, पिग्स हैव नो स्वीट ग्लैंड्स सो नो ऑर्डर। पिग्स में स्वीट ग्लैंड नहीं है, जो पसीना निकलने का ये नहीं है, इसलिए उसमें बदबूदार नहीं होता है। नंबर 6, पिग्स हैव ए कॉग्निटिव एबिलिटी सिमिलर टू ए 3-year-old चाइल्ड। पिग्स ये में वो 3 साल का ह्यूमन बींग का बच्चा जितना इंटेलिजेंस होता है, जितना पहचानने का क्षमता होता है, उतना ही पिग में भी होता है। इसके बाद नंबर 7, पिग्स आर क्लीन एनिमल। पिग्स जो है बहुत साफ सुथरा एनिमल है, उसका सही तरीका से रखा जाता है। नंबर 8 पॉइंट, पिग्स फील पेन एंड लव। पिग्स को घावरी को प्यार और दर्द को पहचानने का क्षमता है, वो बहुत बड़ा खूबिया है। नंबर 9 पॉइंट, पिग्स आर इमोशनल एंड सेंसिटिव एनिमल्स। पिग्स जो है बहुत ही इमोशनल और बहुत उसको गाली देने से भी समझ सकता है, और उसको प्यार करने से समझ सकता है, और थोड़ा सा उसका मासिस करके प्यार करने से वो समझ सकता है, और पिग्स बहुत इमोशनल और सेंटिमेंट माना जाता है। इसके बाद टाइपिकल मीट ऑर्डर फॉर द डिफरेंट स्पीसीज सोन। हर एनिमल का अलग अलग मैंने यहाँ में एग्जांपल देखा है। तरह तरह का एनिमल का इनका मतलब मीट का कैसे पहचाना जाएगा। अगर आप मार्केट में अगर बिक्री कर रहे हैं, आप कैसे पहचानेगा। जैसे बीफ जो है, आप ये गोरू का जो मीट होता है, बफेलो गोरू का जो गोरू का मीट होता है, उसको आप कैसे पहचानेगा। ए ब्राइट शेरी कलर होगा। पीस मोस्टली को कैसे पहचानेगा, प्योर व्हाइट टू ग्रे व्हाइट और पिंक टू डार्क। आप गोरा का मीट को कैसे पहचानेंगे, डार्क रेड। लेम्प एंड मटन, जो बकरा और सीप का जो मटन होता है, मीट होता है, उसको कैसे पहचानेगा, लाइट रेड टू ब्रिक रेड। फॉर गौरी का मीट को कैसे पहचाने, पोर्क ग्रेश पिंक, एक ग्रेस कलर एक टाइप का पिंक कलर ग्रेश पिंक होता है गौरी का। मुर्गी का पोल्ट्री का कैसे पहचानेगा, ग्रे व्हाइट टू डल रेड। व्हील ब्राउनिश पिंक। इसके बाद मैं आपको पिग का डेंटल फॉर्मूला का बारे में बताऊंगा। तो पिग का जो है जैसे कि एनिमल इंसाइजर्स कैनाइन प्रीमोलर मोलर टोटल मैं बताऊंगा। पिग का जो है इंसाइजर 3/3 होता है, कैनाइन 1/1 होता है, प्रीमोलर 4/4 होता है, मोलर 3/3 होता है, टोटल 20-22 40-44 दांत होता है। वैसे ही मैं बाकी एनिमल के भी कंपेयर में बताऊंगा। डॉग का कितना होता है, इंसाइजर 3/3, कैनाइन 1/1, प्रीमोलर 4/4 एंड मोलर 2/3, 21 × 2 = 42 होता है। शीप का कितना होता है, इंसाइजर 0/4, कैनाइन 0/0, प्रीमोलर 3/3, मोलर 3/3, 16 × 2 32 होता है शीप में। बोवाइन जो कैटल गोरू का कितना होता है, इंसाइजर 0/4, कैनाइन 0/0, प्रीमोलर 3/3, मोलर 3/3, 16 × 2 32। हॉर्स इंसाइजर 3/3, कैनाइन 1/1, प्रीमोलर 3 और 4/3, मोलर 3/3, इसलिए 20 और 21 × 2 = 40 और 42 होता है इसका ये का हॉर्स का। तो पिग पे 44। इसके बाद मैं आप सबको पिग का स्ट्रेस साइकिल कंपेयर टू अदर एनिमल्स का बारे में बताऊंगा। जो स्ट्रेस साइकिल किस तरह का होता है, कोई में जैसे कैटल का होता है पॉली स्ट्रेस थ्रू आउट द ईयर,
कोई भी साल में वो गर्म हो सकता है। शीप का सीजनल होता है। सीजनल मीन्स वो सीजन पे होता है। डिक्रीजिंग लाइट ऑन फॉल जो तंद्रित आने वाला जैसा हो जाता है उसमें उसको होता है। श्वाइन पोलिस्टस कोई भी साल में कोई भी समय में कोई भी मन में ये हीट में आ सकता है, उसको सर्विस कर मेटिंग कर सकता है। हॉर्स सीजनल होता है। इंक्रीजिंग डे जब समर सीजन स्प्रिंग सीजन निकलने होता है तब इसका हीट में आता है, मेटिंग करने का टाइम होता है। इसके बाद मैं आप सबको और भी बताऊंगा कि इस बहुत ही कुछ पैरामीटर्स इंपॉर्टेंट पैरामीटर बताऊंगा। स्पीसीज स्ट्रेस पीरियड एंड ओवुलेशन। काउ का जो स्ट्रेस पीरियड होता है 14 to 18 डेज होता है। इसका ओवुलेशन टाइम होता है 12 आवर्स आफ्टर द एंड ऑफ द स्ट्रेस। मेयर जो गुरा का होता है 4 to 7 डेज लास्ट 2 डेज ऑफ द स्ट्रेस। साउ इसका होता है 2 to 3 डेज लास्ट 2 डेज ऑफ द साउ मन ये हम जो पिक का बोल रहे हैं अभी जो गौरी का और तो 2-3 डेज स्ट्रेस पीरियड होता है। इसका ओवुलेशन टाइम कम होता है, इसका लास्ट डे ऑफ द स्ट्रेस। यूई इसके बाद ये शिफ्ट का फीमेल का ये होता है 1 to 2 डेज। इसके बाद लास्ट डे स्ट्रेस। बिच जो कुत्ता का होता है वो 7 to 9 डेज पार्ट 3 डेज ऑफ स्ट्रेस। कैट बिल्ली का होता है इंड्यूस 4 डेज if copulation occurs or else 9 to 10 days 1 day after the mating होता है इसका। इसके बाद कुछ नॉर्मल पैरामीटर्स में बताऊंगा। स्पीच रेस्पिरेटरी कितना होता है, टेम्परेचर कितना होता है, रेस्पिरेशन रेट कितना, टेम्परेचर पल्स रेट कितना होता है। कैटल गोरू का होता है 10 to 30 रेस्पिरेशन पर मिनट 10 to 30 टाइम्स पर मिनट होता है। इसका टेम्परेचर होता है नॉर्मल का उसका 30.5 डिग्री 101.5 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसका पल्स रेट होता है 60 to 80 पर मिनट। हॉर्स का होता है 8 to 10 पर मिनट उसका रेस्पिरेटरी रेट। इसके बाद टेम्परेचर होता है 30 डिग्री सेंटीग्रेड और 100.5 डिग्री फ़ारेनहाइट। शिप का होता है 10 to 12 पर मिनट रेस्पिरेटरी रेट। इसके बाद इसका नॉर्मल टेम्परेचर होता है 39 डिग्री सेंटीग्रेड। इसके बाद इसका 102 फ़ारेनहाइट होता है। इसके बाद इसका पल्स रेट होता है 70 to 90 पर मिनट। गॉट का कितना होता है 25 to 35 मिनट इसका रेस्पिरेटरी होता है। इसका टेम्परेचर होता है 39.5 डिग्री सेंटीग्रेड 103.0 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। इसका पल्स रेट होता है 70 to 90 पर मिनट होता है। पीक हम लोग जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं पीक का हो जाता है 10 to 20 पर मिनट। इसका रेस्पिरेटरी रेट होता है। इसका टेम्परेचर जो है नॉर्मल टेम्परेचर 39 डिग्री सेंटीग्रेड 102.0 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगर इससे एबव होता है तो वो हाइपोथर्मिया हो जाएगा। उससे बिलो होने से उसका हाइपोथर्मिया हो जाएगा। डॉग कुत्ता का कितना होता है 14 to 30 पर मिनट इसका रेस्पिरेटरी रेट होता है। इसका बाद लार्ज एनिमल डॉग जो फॉरेन ब्रीड होता है उसका 37.5 to 30 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। स्मॉल होता है स्मॉल एनिमल जो होता है इसमें 38.5 to 39.5 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसके बाद रेस्पिरेटरी लार्ज में होता है 70 to 90 पर मिनट। स्मॉल में होता है 90 to 120 पर मिनट में हो जाता है। इसके बाद इसका मैं आपको रिप्रोडक्टिव साइकिल के बारे में बताऊंगा। बाकी तरह के एनिमल्स के बारे में कंपेयर करके मैं इसमें बना दिया। इसमें स्पीस लेंथ ऑफ ईस्ट्रस साइकिल एंड लेंथ ऑफ ईस्ट्रस ओवुलेशन एंड लेंथ ऑफ प्रेगनेंसी। गोरू में कितना होता है इसका लेंथ ऑफ ईस्टर साइकिल 21 डेज होता है। गोरू में 21 डेज ये ईस्टर साइकिल जो मतलब एक गोरू में से दूसरा गोरू में आने के 21 डेज होता है। और ईस्टर्स का लेंथ जो 18 आवर्स तक होता है। ओवुलेशन कब होता है हमसे निकलने का 11 आवर्स आफ्टर एंड ऑफ द ईस्टर्स। ये इसके बाद लेंथ ऑफ प्रेगनेंसी 282 या 9 मंथ्स उसका बच्चा बनने का ही होता है। यूई जो शिप का होता है ये का 17 डेज सीजनल वो सीजनल होता है। 17 डेज तो इसका ईस्टर साइकिल होता है। इसके बाद लेंथ ईस्टर्स गर्मी कितना तो रहता है इसका 29 आवर्स तक होता है। इसके बाद ओवुलेशन नियर ईस्टर्स होता है। इसके बाद लेंथ प्रेगनेंसी बच्चा बुगने का 140 डेज होता है। शो गौरी का होता है ईस्टर साइकिल 20 डेज का हर 20 डेज में हीट में आता है। इसके बाद इसका ईस्टर्स लेंथ होता है 40 to 72 आवर्स। इसके बाद ओवुलेशन जो है 35 to 45 आवर्स आफ्टर द स्टार्ट ऑफ ईस्टर्स का बाद ही ओवुलेशन होता है। इसके बाद इसका लेंथ ऑफ प्रेगनेंसी 115 डेज। मेयर गुरा का होता है 21 डेज। और सीजनल जो स्प्रिंग सीजन से शुरू हो जाता है 4 to 8 डेज इसका लेंथ ऑफ ईस्टर्स होता है। ओवुलेशन 3 to 6 डेज ऑफ ईस्टर्स 1 to 2 डेज बिफोर एंड ऑफ ईस्टर्स। इसके बाद बच्चा बुगने ये 335 डेज तक वो बच्चा बुगता है। इसके बाद वेरिएशन साइकिल टाइप्स कि किस तरह का होता है इसका ईस्टर साइकिल। इसका वेरिएशन को मैं ऐसे तरह ये मैं देखा इसको देख लीजिए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर साइंटिफिक रिसर्च वर्क। एग्जाम्पल टाइप ऑफ साइकिल follicular development, ovulation and corpus luteum formation, corpus luteum function, cow, यूई शो मेयर गुरा शिप का और ये गौरी का और ये का गोरू का और ये गुरा का सेम टाइप का होता है। इसका टाइप ऑफ साइकिल जो लॉन्ग एक ड्यूरेशन साइकिल होता है इसका साइकिल होता है। इसके बाद इस पॉलिकुलर डेवलपमेंट स्पॉन्टेनियस होता है। पॉलिकुलर ओवरी में जो पॉलिकुलर डेवलपमेंट ओवम जहाँ से निकलने का जल्दी जल्दी हो जाता है डेवलपमेंट होता है। इसके बाद ओवुलेशन एंड कॉर्पस लुटियम फॉर्मेशन भी बहुत जल्दी स्पॉन्टेनियस हो जाता है। कॉर्पस लुटियम का फंक्शन भी बहुत जल्दी हो जाता है। कॉर्पस लुटियम बहुत इंपॉर्टेंट है जो प्रेगनेंसी को जो मेंटेन करता है प्रोजेस्टेरोन जो प्रोड्यूस करता है। इसके बाद रेट माइशन हामस्टर उन लोग जो चूहा ये सब का क्या का उस हमस्टर ये सब का वो शॉर्ट होता है प्रोड्यूस होता है। पॉलिकुलर डेवलपमेंट स्पॉन्टेनियस होता है उसमें भी।
कॉर्पस लुटियम एंड ओवुलेशन जो स्पॉन्टेनियस होता है, कॉर्पस लुटियम फंक्शन इंड्यूस, उसको इंड्यूस करना पड़ता है प्रोलैक्टिन हार्मोन से। इसके बाद रेबिट, कैट, मिंक, फेरेट, अदर्स, अब ये सब इंड्यूस करना पड़ता है साइकिल को। इसके बाद फॉलिकुलर जल्दी होता है, स्पॉन्टेनियस होता है। इसके बाद ओवुलेशन एंड कॉर्पस लुटियम इंड्यूस होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन सर्च करके इंड्यूस करना पड़ता है। इसके बाद कॉर्पस लुटियम फंक्शन जो है उसको भी इंड्यूस करना पड़ता है। इसके बाद मैं इन लोगों का स्पीसीज का, तरह तरह का स्पीसीज का, उन लोग का लड़का लोग का स्पर्मेटोजोआ फॉर्मेशन काउंट और वॉल्यूम को मैं बताऊंगा। बुल जो है, गोरू का बुल जो लड़का जो बुल जो है, इसका स्पर्मेटो काउंट पर एम जो है 600 to 1200 मिलियन होता है पर एम में। वॉल्यूम जो है 2 to 10 ml का होता है। बपेलो का भी 600 to 1000 मिलियन होता है। इसके बाद इसका वॉल्यूम जो 2 to 5 ml होता है। रेम जो बोकर का लड़का जो है, उन लोग जो है 800 to 4000 मिलियन होता है स्पर्मेटोजोआ काउंट पर एमएल में, लेकिन उसका वॉल्यूम जो है 0.6 to 2 ml होता है। स्टेलियन गोरा का जो लड़का होता है उसका स्पर्मेटोजोआ काउंट जो 50 to 200 मिलियन होता है। इसका वॉल्यूम जो है 30 to 280 ml होता है। बहुत ज़्यादा स्पर्मेटोजोआ वॉल्यूम निकलता है। इसके बाद बोअर, तो जो पिक के बारे में हम जो बोला था, पिक का जो लड़का को बोअर बोलते हैं, जो बोरा वाला, इसका 25 to 1000 मिलियन स्पर्मेटोजोआ काउंट पर एमएल होता है। इसके बाद उसका वॉल्यूम जो है 150 to 450 ml होता है। बहुत बड़ा वॉल्यूम उनका निकलता है। इसके बाद में मैं इम्पोर्टेंस ऑफ पिक्सल, इसका पैरामीटर यहीं पे मैं ये करता हूँ। एंड आई एम थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, एंड आई शिल ब्रिंग अप मोर वीडियोस ऑफ द फिगरी मैनेजमेंट रिलेटेड एंड फिगरी मैनेजमेंट इम्पोर्टेंस ऑफ इसका डिजीज़ के बारे में, इसका वैक्सीनेशन के बारे में, इसका हाउसिंग के बारे में, इसका कैसे बैंकेबल प्रोजेक्ट प्रिपेयर करना है, मीन्स ये सब के बारे में मैं बहुत सारा, मैं फिगरी के बारे में मैं बहुत सारा मैं इनको कोरियन नेचुरल फार्मिंग, ट्राइबल मेथड फार्मिंग एंड साइंटिफिक फार्मिंग, इसका आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के बारे में मैं बहुत सारा वीडियो लेके आऊँगा। आज के लिए ये वीडियो इतना ही। थैंक यू सो मच टू नेडा टाटा ट्रास, थैंक यू श्री ताकुप तातिन एंड डॉक्टर केसान टुकपा, and I request you all to kindly subscribe, like and share to my YouTube channel Dr. Taking Gummy.